देव ने उनको आते देखा अपनी ओर, समझ गए वो पवन पुत्र है नहीं बालक कोई और। शीतल कर ली सूर्य देव ने अपनी गर्म किरणें, पवन पुत्र गुरु रथ पर चढ़कर सूर्य लगे ग्रसने। अमावस्या को राहु सूर्य ग्रसने को जब आया, बजरंगी का खेल देख के बड़ा ही घबराया। इंद्रदेव को आकर सारा हाल था बतलाया,